दोस्तों आज हमारे पास पल्सर 150 आई हुई है। इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसका जो इंजन है वो बहुत ही ज़्यादा, इसमें जो है एक अजीब किस्म का एक शोर आ रहा है। तो आप इसमें जो है बहुत टाइम से सर्विस भी नहीं की गई है। तो सबसे पहले हम इसका इंजन ऑयल चेंज करेंगे। इंजन ऑयल इसका आप देख सकते हो कितना ख़राब हो गया है, क्योंकि बाइक को जो है बहुत टाइम ऐसे ही बिना सर्विस के चलाया गया है। तो इसकी जो टंकी वगैरह हमने खोल दी है। अब जो है हम इसमें ये बोल्ट जो लगे हुए होते हैं उन सबको बाहर निकालेंगे। उसके बाद इसका जो टॉप होता है उसको हम ऊपर उठाएंगे। तो टॉप हमने निकाल दिया है। अब हम इसका टेंशनर जो होता है उसको भी बाहर निकालेंगे। तो टेंशनर की आप हालत देख सकते हो, ये टूट गया है, बिल्कुल टूट गया है ये, क्योंकि इसमें जो है इसका जो टाइमिंग चेन है वो भी अच्छी तरह से एडजस्ट नहीं हो रही थी। इसका जो हेड केम होता है उसकी बेरिंग भी आप देख सकते हो, इसमें भी प्ले हो गई है। तो ये भी हम इसमें चेंज करने वाले हैं। तो बाकी अगर आपने हमारी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारी चैनल को आप सब्सक्राइब करिएगा, और हमारा वीडियो आपको पसंद आ गया तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। यहाँ पे हम इसका क्लच भी बाहर निकालेंगे, क्योंकि हम जो है इसमें क्लच प्लेट भी चेंज करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम वीडियो को शॉर्ट करेंगे, क्योंकि वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो अगर आपका इसके बारे में कोई भी सवाल होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो इसकी जो क्लच जब होती है उसको हम बाहर निकालेंगे। हम इसको अच्छे से वॉश करेंगे, उसके बाद इसको क्लच प्लेट चेंज करेंगे हम। तो यहाँ पे हम इसकी टाइमिंग चेन भी चेंज करने वाले हैं। तो जो भी हम चीज़ें इसमें लगाने वाले हैं वो बजाज के जेन्युइन पार्ट्स है, और इसका जो इंजन ऑयल है वो भी हमारे पास DTSI का इंजन ऑयल है। तो टाइमिंग चेन हमने चेंज कर दिया। यहाँ पे एक टाइमिंग होती है, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये यहाँ पे टाइमिंग हमारी सेट हो गई है, और ऊपर भी आप देख सकते हो हमारी जो टाइमिंग है वो एकदम सही है। तो क्लच प्लेट किस तरह आपको चेंज करने हैं, इसमें पहले दो छोटे वॉशल होते हैं, सॉरी वो रिंग्स होते हैं। तो ये एक रिंग होती है, ये बिल्कुल ऐसे ही लगी है, आप इसको लगा सकते हैं। उसके बाद जो ये वाली होती है, इसका ये सिरा जो होता है ये ऊपर की तरफ रहेगा। इसका मैंने अलग से एक वीडियो अपनी चैनल पे बना के रखा है, तो आप वहाँ से भी देख सकते हो कि क्लच प्लेट हमें कैसे लगाने होते हैं।
क्लच का नट होता है इसको हमें अच्छी तरह से टाइट करना है ताकि हमारा जो क्लच है वो अच्छी तरह से काम करेगा। इसको बिल्कुल भी ढीला नहीं रखना है। तो हमारा जो काम है यहाँ पर कंप्लीट हो गया। तो इसको स्टार्ट करके दिखाएंगे। इसमें जो है बहुत ही ज़्यादा पहले शोर आ रहा था, अब जो है बहुत ज़्यादा इसमें कंट्रोल हो जाएगा क्योंकि हमने जो है इसकी टाइमिंग वगैरह जो है बराबर कर दी है और इसका जो टेंशनर है उसको भी नया लगाया है। तो अब आप भी सुन सकते हो इसमें जो है